So, I have already told you if you have any difficulty, feel free to ask anything. It may be related to any part of lecture or earlier lecture or any part of your syllabus. So, no need to hesitate regarding your just. बोलूंगी हाँ याला फोन कर परत ऑरेंज वाला है आई इतने जानूं क्यों सो डोंट हेजिटेट टू हैव एनी क्वेरी रिगार्डिंग द थ्योरी इट मे बी सम टाइम आई एम एक्सप्लेनिंग मच मोर सम टाइम आई एम गोइंग टू शेयर ओनली और सम टाइम इवन आई एम गोइंग टू शेयर ओनली प्रेजेंटेशन व्हिच इज अवेलेबल ऑनलाइन सो यू जस्ट गो थ्रू इट During our earlier class, we have gone through taxonomical evidences and we have completed the part related to taxonomic evidences which are related to morphology. And secondly, we have completed taxonomic evidences which are related to anatomy. And now we are going through taxonomic evidences which are related to embryology. Embryology is very important branch of botany, but very less information is contributed toward the taxonomic evidences of higher plants. क्या आप लोग मुझे सुन रहे हैं? हेलो, यस यस सर हाँ, यस सर यू हैव एनी आइडिया रिगार्डिंग द टैक्सोनॉमिक रिगार्डिंग द एम्ब्रियोलॉजी? क्या आप लोगों को एम्ब्रियोलॉजी के बारे में कोई आइडिया है? So, remember well, as far as embryology considered, when pollen grain or male gamete and ovule or specifically egg cell fuses together in angiosperm, triple fusion and double fertilization occur and it results to formation of a diploid cell. So the first diploid cell is known as embryo. Now this embryo undergoes various divisions including anticlinal and periclinal divisions so as to form a embryo. Finally, in the mature embryo we observe that there is a radical and plumule portion. From the radical portion the root system of plant is observed and from the plumule portion shoot system of plant is developed. And in this way a new plant body is developed. But there are several different morphological or several different differences in the morphological event. I think during the earlier time you might have studied various types of ovule. क्या आप लोगों ने types of ovules इसके पहले पढ़े हैं? Hello? यस सर सचल सचल ऑर्थोट्रॉपस, एनाट्रॉपस, बाइलोट्रॉपस etc. Circinotropous etc. Different types of ovules you might have gone through. Even in case of anthers also you are better known with the things. Even you have short idea regarding the pollen grain, how the pollen structure is, what is exine, what is intine. These things are known to you. And the most important part is that the fertilization and pollination, these are complementary to each other. So as far as embryology considered, embryology has made relatively less contribution in understanding taxonomic affinities. शायद आप सभी को पता है कि हम सबसे ज्यादा वैल्यू बोलेंगे नहीं तो टाइम किस चीज को देते हैं जो इजी टू अंडरस्टैंड, इजी टू लर्न, इजी टू स्टडी है. वैसे मॉर्फोलॉजी इज कंपैरेटिवली इजी बट बिकॉज फॉर मॉर्फोलॉजिकल स्टडीज यू डिड नॉट रिक्वायर एनी ऑफ द इंस्ट्रूमेंट. फॉर एग्जांपल जस्ट सिंपल इंस्ट्रूमेंट सच एज हैंडलेक्स, फोर्सेप एटसेट्रा आर इनफ फॉर मॉर्फोलॉजिकल स्टडीज. बट फॉर एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडीज द ऑब्जेक्ट्स आर वेरी माइन्यूट एंड दैट्स वाई नॉट मच एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडी हैज बीन गोइंग ऑन इन large number of plants. Other way you might be known, there are about
more than 3.5 lakh up to 4.5 lakh higher plants are present, and it was quite difficult to study each and every plants for embryological aspects, and that's why embryology has relatively lesser contribution in understanding taxonomic affinities. Ab affinity ka matlab kya hai? Anybody can tell me what is affinity? Hello, what is affinity? क्या कोई बता सकता है व्हाट इज एफिनिटी? हेलो गायत्री? यस सर। हाँ गायत्री बताओ व्हाट इज एफिनिटी? एफिनिटी का मतलब क्या? रेजिस्टेंस टुवर्ड्स समथिंग। हाँ सर बाइंडिंग कैपेसिटी। नो नो affinity means it is supposed to be similarity for a particular case in between more than one individual, that is affinity, that is interrelationship. In other terms it is interrelationship. So as far as morphology considered, there is a large group of angiosperm, and in this large group of angiosperm we have to study each and every individual for its embryological aspects, but it was not possible, and for this reason embryology has played less role in taxonomic evidences. जैसे कि आपको पता है अगर हम बोल रहे हैं कि Anacardiaceae family के 10 genera है तो normally there should be similarities in embryological features of all the members of Anacardiaceae. You get it? Hello? Yes sir. If we say that XYZ member belongs to XYZ hierarchical category, then there should be certain similarities. So this is primarily because of long preparatory work needed for embryological studies. मैं आपको फिर से बताता हूँ, अगर आपने स्टेम का सेक्शन लिया, लीफ का सेक्शन लिया, रूट का सेक्शन लिया, तो इमीडिएटली आप देख सकते, because it is a steel. Steel का मतलब क्या है कि स्टेम को जो दिखने मिलेगा दैट इज स्टेडी, बट एज फार एज साइटोलॉजी कंसिडर्ड, क्या आपको अगर आपने कोई बर्ड क्रश की या कोई रूट टिप क्रश किया तो आपको पता है कि यू मे ऑब्जर्व एनी ऑफ द स्टेज बिकॉज इट इज कंटिन्यूअस गोइंग ऑन प्रोसेस. बैक बर्ड दिखाओ तो देना. हेलो गायत्री, साउंड आ रही है आपकी वहां से? गायत्री माइक ऑफ करो. गायत्री थोड़ा हाँ यस. सो यू माइट बी नोन व्हेनेवर वी आर गोइंग टू स्टडी द साइटोलॉजी, जब हम साइटोलॉजी स्टडी करते हैं तो हमें मालूम नहीं है कि सेल या माइटोसिस स्टडी करते हैं तो हमें मालूम नहीं है कि क्या मुझे मेटाफेज दिखने मिलेगी, क्या मुझे एनाफेज, टीलोफेज, कौन सी फेज दिखने मिलती, इसके बारे में हमें आइडिया नहीं है. चार्जर चार्जर या लगा. यू गेट इट? हेलो यस सर. Yes, because mitosis and meiosis, these are continuous processes. One step is followed by another. Minute to minute changes are observed. But this is not the fact regarding your morphology, because morphology is continuous, it is permanent. Whatever development occur, it is slow and permanent, and that's why whenever you take the section you can observe a specific fixed view. So in case of embryology it is quite difficult because of a thing that as far as embryological events considered, these events are continuously ongoing. So more often the study of hundreds of preparations may reveal just a single embryological characteristic feature of significance. इसका मतलब है कि suppose आपने Anonas camelo का embryology study करने की सोची, तो आपको नीड किस चीज की होगी? Hello, आप लोग सुन रहे हैं? Yes, क्या? हाँ, अगर सपोज आपने Anonas camelo का एम्ब्रियोलॉजी की सोची तो ऐसे हालात में आपको फर्स्ट प्रायोरिटी, पहली नीड आपकी क्या होगी? आपको क्या चाहिए मटेरियल स्टडी करने के लिए? श्रुति?
श्रुति श्रुति सुन रही? स्नेहल सर स्नेहल बता श्रुति सर, अगर आपको एनिमल्स का एम्ब्रियोलॉजी स्टडी करना है तो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी व्हिच मटेरियल यू वांट फर्स्ट? सर सीड नो, फॉर एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडी यू वांट टू टेक ए फ्लोरल बर्ड व्हिच इज यंग। आपको फ्लोरल बर्ड देखना पड़ेगा। लेटर ऑन यू आर गोइंग टू स्टडी आइदर इट्स एंथर। एंथर देखने के बाद आपको पोलन ग्लैंड स्टडी करना मिलेगा, नहीं तो आपको ओव्यूल्स, खास करके ओरी और ओव्यूल्स। सो यू वांट टू स्टडी इट। सीड बराबर बताया था आपने, लेकिन सीड में एम्ब्रियो डेवलपमेंट कंप्लीट होने के बाद की पोजिशन है। यू वांट टू स्टडी हियर एम्ब्रियोलॉजिकल डिटेल्स, सो यू वांट टू स्टडी द कार्पेल टू ओव्यूल। आ रहा है बात ध्यान में? इसका मतलब आपको बर्ड चाहिए। अगर बर्ड चाहिए तो थ्रू आउट द ईयर एनोना का बर्ड कितने दिन रहता है? 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने आपको बर्ड मिल सकती है एनोना की, कभी भी आप गए फील्ड में तो। स्नेहल नैना, यस सर। हाँ स्नेहल बताओ, स्नेहल बताओ एनोना का फ्लावरिंग कब रहता? एनीबडी? नैना सर रेनी सीजन में अभी ही है फ्लावरिंग। अभी है मतलब ऑनवर्ड्स जुलाई, जुलाई अगस्त सितंबर, इन 3 महीने में आपको फ्लावरिंग मिलने के चांसेस है। उसमें भी आपको पता है कि जैसे जैसे लेट सीजन होगा तो इंस्पाइट ऑफ फ्लावर फ्रूट फॉर्म होना शुरू हो जाता, एंड दैट्स व्हाई फॉर एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडीज यू वांट टू टेक ए बर्ड व्हिच शुड नॉट बी मैच्योर, एंड आफ्टर दैट यू शुड फिक्स इट इन अ प्रॉपर फिक्सेटिव। आपको फिक्सेटिव में प्रॉपर फिक्स करना है, और जैसे ही आप फिक्स करोगे तो स्टेज बिकम्स फिक्स, मतलब जिस स्टेज को मटेरियल है उस स्टेज को वो मटेरियल फिक्स हो जाता, एंड दैट्स व्हाई एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडीज प्ले कंपैरेटिवली एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडीज आर डिफिकल्ट। और फिर देख लेते, मोर अपन द स्टडी ऑफ हंड्रेड्स ऑफ प्रिपरेशन मे रिवील जस्ट ए सिंगल एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ एनी सिग्निफिकेंस। मतलब आपने बर्ड बर्ड फिक्स की, उसके बाद उसकी स्लाइड्स बनाए, तो आपको एट द टाइम ऑफ फिक्सिंग जो भी स्टेज होगी वही देखने को मिलेगी, एंड दैट्स वाई फॉर सिंगल कैरेक्टर यू हैव टू फिक्स द मटेरियल मेनी टाइम्स, और फॉर ऑल द कैरेक्टर्स एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर्स यू हैव टू स्टडी द मटेरियल, फिक्स द मटेरियल डिफरेंट टाइम एंड ऑब्जर्व इट। सो इट मे टेक ईयर्स ऑफ लेबोरियस एंड पेन टेकिंग रिसर्च टू स्टडी इवन ए फ्यू रिप्रेजेंटेटिव ऑफ अ फैमिली। मैं क्या बोल रहा हूँ देखो, अगर एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडी करना है तो वर्क इज लेबोरियस, टाइम टेकिंग, एंड इट इज पेनफुल बिकॉज देर इज नो गारंटी ऑफ गेटिंग ए प्रॉपर स्टेज। एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि कौन से सीजन में बर्ड्स ऑफ प्रॉपर साइज आर अवेलेबल, उसके बाद आपको उसको फिक्स करना है। सो इट बिकम्स डिफिकल्ट टू स्टडी ए एम्ब्रियोलॉजी ऑफ अ सिंगल फैमिली आल्सो। एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स ऑफ मेजर सिग्निफिकेंस इंक्लूड माइक्रोस्पोरोजेनेसिस डेवलपमेंट एंड स्ट्रक्चर ऑफ अ ओव्यूल, एम्ब्रियो सैक डेवलपमेंट, एंडोस्पर्म एंड एम्ब्रियो डेवलपमेंट। So all these parts you want to study in embryology. Remember, मैं सीधा examples की तरफ नहीं जा रहा हूँ, मैं धीरे धीरे पहले what that branch is उसके बारे में बता रहा हूँ, फिर काम करते वक्त research करते वक्त क्या difficulties आती है उसके बारे में सोच रहे। इसके पहले मैंने आपको बताया था कि you can take a section of suppose for example anona any time throughout the year। क्या आपके ध्यान में आ रहा है? हेलो, अगर आपको एनाटॉमी स्टडी करना है तो यू कैन टेक ए सेक्शन ऑफ एनोना स्टेम एनी टाइम थ्रू आउट द ईयर। नो डाउट देर आर सम सिंपल चेंजेस आर ऑब्जर्व बिकॉज ड्यूरिंग द समर सीजन वुड डेवलपमेंट इज इन अ डिफरेंट मैनर, ड्यूरिंग द विंटर एंड रेनी सीजन वुड डेवलपमेंट इज इन अ डिफरेंट मैनर, बट मोस्ट ऑफ द स्ट्रक्चर्स लुक्स लाइक। That's why it is easy to study the anatomy, but it is quite difficult to study the embryology. So families marked out by
डिस्टिंक्ट एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स, कुछ एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स के लिए कुछ डिस्टिंक्ट फैमिलीज है। फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूँ, अगर आपको एनाटॉमिकल स्टडी करना है यू प्रिफर विच मटेरियल, सपोज आपको एनाटॉमी ऑफ स्टेम स्टडी करना है यू प्रिफर विच मटेरियल। अभी तक आपने एनाटॉमिकल स्टडीज के लिए कौन सा मटेरियल यूटिलाइज किया, यूज किया? अनिका, स्टेम रूट। स्टेम रूट कौन से प्लांट का? माय क्वेश्चन इज स्पेसिफिक, सपोज यू वांट टू स्टडी द एनाटॉमी ऑफ स्टेम एंड रूट, व्हिच प्लांट यू प्रिफर? क्या आप सामने जो प्लांट मिलेगा वो उठा के स्टडी करना शुरू कर देते? हेलो, रोजा साइनेंसिस। नहीं, इसके पहले आपने स्टडी कौन से स्टेम और रूट का किया? मोनोकॉट। आप ग्रुप मत बताओ, कौन से प्लांट का एनाटॉमी आपने स्टडी किए? मैं स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। समीज। यस, एग्जैक्टली। घबराने की कोई जरूरत नहीं है, यू शुड फ्री टू आस्क एनीथिंग और टेल एनीथिंग, नथिंग एल्स। सो इफ यू वांट टू स्टडी द मोनोकॉट स्टेम यू हैव टेकन द एग्जांपल सच एज फॉर एग्जांपल मेज, because comparatively maize stem is easily available and second thing it is comparatively soft. आपके ध्यान में आ रहा है, maize stem में भी आप mature portion नहीं लेते, आप कौन सा portion लेते? That is simply portion of a stem which is available toward the apex. म्हणजे थोडक्यात म्हणून आपण मऊ पोर्शन जो आहे तो, क्या आपने इमिजिएटली आपके घर के सामने कस्टर्ड एप्पल है तो कस्टर्ड एप्पल का स्टडी करने के लिए लेते? नहीं। वैसे ही आपने डायकॉट के बारे में अगर देखा तो डायकॉट में आपने कुकुरबिटा स्टेम का स्टडी किया होगा, सनफ्लावर स्टेम का स्टडी किया होगा, इज इट राइट? यस सर। बिकॉज मटेरियल इज इजी टू स्टडी, लेकिन एम्ब्रियोलॉजी के बारे में हमें देखना है कि एम्ब्रियोलॉजी ऑफ विच प्लांट इज इजी टू स्टडी। जैसे माइटोसिस मियोसिस स्टडी करने के लिए हम देखते, फॉर माइटोसिस और मियोसिस यू कैन टेक एनी मटेरियल टू स्टडी। फॉर माइटोसिस यू कैन टेक अपाइकल पोर्शन और अपेक्स ऑफ द रूट स्टेम और लीफ, बट यू हैव ऑलवेज चूजन ओनियन रूट, इज इट राइट? यस सर। इज इट राइट? यस। इवन यू कैन टेकन फॉर मियोसिस स्टडी यू हैव चूजन ओनियन बर्ड्स बिकॉज इट इज इजी टू हैंडल। तो ऐसे हम पहले देख लेते हैं फैमिलीज मार्कड आउट बाय डिस्टिंक्ट एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स। ऐसे कौन से फैमिलीज है कि जिसमें डिस्टिंक्ट एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स है? नंबर ऑफ फैमिलीज ऑफ एंजियोस्पर्म आर कैरेक्टराइज्ड बाय यूनिक एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स। यूनिक, यूनिक यानी जो डिस्टिंक्टिव है, ऐसे यूनिक एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स फाउंड इन ऑल मेंबर्स एंड दीज फैमिलीज इंक्लूड। अब इसमें अलग अलग फैमिलीज है, इसमें पहले फैमिली है पोडोस्टेमेसी। शायद आप लोगों ने पोडोस्टेमेसी का नाम सुना नहीं होगा। एज फार एज पोडोस्टेमेसी फैमिली इज कंसिडर्ड, इट इज कैरेक्टराइज्ड बाय ऑकरेंस ऑफ पोलन ग्रेन इन पेयर्स। जस्ट अ मिनट, मैं आपको पोडोस्टेमेसी फैमिली का कुछ प्लांट्स या ये दिखाता हूं। पोडोस्टेमेसी, अब यहाँ आपको डिफिकल्टी क्या है, आपने मेंबर्स देखे ही नहीं है तो मैं आपको एग्जांपल नहीं बता सकता कि ये पोडोस्टेमा जनरा है, ये पोडोस्टेमेसी फैमिली है। अभी आपको स्क्रीन पर बहुत सारे अलग अलग प्लांट्स दिख रहे, क्या आपको दिख रहे हैं प्लांट? हेलो, क्या ये प्लांट हाइड्रोफाइटिक, सेरोफाइटिक, मेसोफाइटिक कैसे है लग रहा है आपको? हेलो, हाइड्रोफाइटिक। ये हाइड्रोफाइटिक, मोस्ट ऑफ द प्लांट्स ऑफ फैमिली पोडोस्टेमेसी आर हाइड्रोफाइटिक। चलो हम इसका भी थोड़ा सा जायजा ले देते सो दैट यू शुड बी इजी टू अंडरस्टैंड। सिर्फ मैंने पोडोस्टेमेसी बताया तो आपको कुछ भी ध्यान में नहीं रहेगा। सो एज फार एज पोडोस्टेमेसी कंसिडर्ड, इट इज ऑफ ऑर्डर माल्पिगियस कंप्राइजिंग 50 जनरा एंड 300 स्पेसीज, मीन्स कंपेरेटिवली इट इज अ स्मॉलर फैमिली। It consists of it has a more or less thalloid aquatic herbs. कैसा है तो thalloid है, thallus like है। Thallus like कब बोलते हैं? Whenever there is a no distinction between root, stem, leaf, etc. So thallus like. और उसके बाद क्या बोले हैं?
थैलॉइड एक्वेटिक हर्ब्स, मतलब एक्वेटिक है और हर्बेसियस है. रिवर वीड्स एडल्ट टू हार्ड सरफेस इन रैपिड्स एंड वाटरफॉल ऑफ रिवर्स. रिवर्स में आपने देखा होगा जो वीड्स रहते हैं, रिवर वीड्स जो है वो नॉर्मली किसी सबस्ट्रेटम को अटैच रहते हैं. दे आर फाउंड मोस्टली इन ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल एरियाज वर्ल्ड वाइड. मेनी स्पेसीज आर फाउंड इन अ वेरी स्मॉल जियोग्राफिक एरिया, ऑफन इवन जस्ट ए सिंगल रिवर और वाटरफॉल. बिकॉज ऑफ देयर स्मॉल रेंज मेनी स्पेसीज आर सीरियसली थ्रेटन्ड. अभी आपके ध्यान में आएगा पोडोस्टेमेसी हम इम्पॉर्टेंट फैमिली बोल रहे हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द जनरा ऑफ दिस पोडोस्टेमेसी फैमिली आर सपोज टू बी एंडेंजर्ड. सो यू कैन ऑब्जर्व ऑन द राइट साइड डायग्राम ऑफ मोरिया फ्लुविटिलिस. सो दिस इज द मेंबर ऑफ फैमिली पोडोस्टेमेसी. लेकिन हम ये फैमिली क्यों देख रहे हैं इसके बारे में भी मैं आपको बता देता. वी आर ऑब्जर्विंग दिस फैमिली बिकॉज ऑफ इट्स इम्पॉर्टेंट एम्ब्रियोलॉजिकल डिटेल्स और एम्ब्रियोलॉजिकल इवेंट्स. नाउ हियर इज अ लिस्ट ऑफ डिफरेंट जनरा ऑफ फैमिली पोडोस्टेमेसी. बट रिमेंबर मेंबर्स ऑफ पोडोस्टेमेसी आर प्रिडोमिनेंट इन ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल एरियाज. अब बहुत सारे जनरा यहाँ दिए हैं, लेकिन इसमें से एक भी जनरा शायद आपको पता नहीं होगा. सो एंगोलिया, एपिंजिया, ब्यूटामिया शायद हो सकता है. अगर आपने नाम सुना होगा तो ब्यूटामिया का नाम सुना होगा. हम देखते हैं ब्यूटामिया की अगर डायग्राम अवेलेबल है. ब्यूटामिया की डायग्राम अवेलेबल नहीं है. रेस्ट ऑफ दिस इन जनरा में से कोई भी जनरा आपको मालूम नहीं है. सो दैट आपको सिर्फ ध्यान में रखना है फैमिली पोडोस्टेमेसी. यू गेट इट? हेलो. यस सर. That means पोडोस्टेमेसी फैमिली का एक भी जनरा आपको मालूम नहीं है. और ऐसे हालात में हम पोडोस्टेमेसी के कैरेक्टर्स, एम्ब्रियोलॉजिकल कैरेक्टर्स देख रहे. सो फैमिली पोडोस्टेमेसी इंक्लूड्स पेरिनियल एक्वेटिक हर्ब विच हैज यूनिक एम्ब्रियोलॉजिकल फीचर्स इन फॉर्मेशन ऑफ सूडो एम्ब्रियो सैक. यूनिक फीचर क्या है? फॉर्मेशन ऑफ सूडो एम्ब्रियो सैक. एम्ब्रियो सैक, सैक मीन्स कवर. एम्ब्रियो के बाहर जो कवर है दैट इज नोन एज एम्ब्रियो सैक. और यहाँ सूडो एम्ब्रियो सैक है. सूडो एम्ब्रियो सैक मीन्स फॉल्स एम्ब्रियो सैक. डू यू गेट इट? हेलो. पोडोस्टेमेसी किस लिए फैमिलियर है आपके ध्यान में आया? हेलो हेलो. यस सर. इट इज फेमस फॉर फॉर्मेशन ऑफ सूडो एम्ब्रियो सैक. तो जब भी आप सुन रहे हैं तो आप इतना भी लिखे कि एम्ब्रियोलॉजी इंपॉर्टेंट फैमिली पोडोस्टेमेसी एंड यूनिक कैरेक्टर इज सपोज फॉर्मेशन ऑफ अ सूडो एम्ब्रियो सैक. सो इट इज इजी टू अंडरस्टैंड एज वेल एज रिमेंबर. मैं फिर से आपको पूछ रहा हूं, क्या आपने फॉल्स सेप्टम या सूडो सेप्टम कहीं देखा है? फॉर्मेशन ऑफ फॉल्स सेप्टम या सूडो सेप्टम आपने कहीं देखा है? मॉर्फोलॉजी में क्या आपने फॉर्मेशन ऑफ फॉल्स सेप्टम या सूडो सेप्टम कहीं देखा है? एनीबॉडी? नो सर. सर इन ओवरी इट वाज देयर. हां यस यस. सर वो ब्रासिका जब पढ़े थे तब था उसमें. यस ब्रासिका. यस एग्जैक्टली. जब आपने ब्रासिका पढ़ा था तब आपने देखा था फॉर्मेशन ऑफ फॉल्स सेप्टम. जस्ट मिनट मैं आपको याद दिलाता हूं आपने कहां देखा है. जस्ट मिनट. और उस फॉल्स सेप्टम को हम क्या बोलते थे अनिका? अनिका हम yes, क्या sir, बोलते थे फॉल्स सेप्टम को हम क्या बोलते थे? एनीबॉडी? अनिका मैंने यहां टर्म डाली है. क्या बोलते थे फॉल्स सेप्टम को? रेप्लम. क्या ध्यान में है आपके? यस सर. यस सर. रेप्लम. सो इट इज अ रेप्लम. रेप्लम को हम फॉल्स सेप्टम बोल रहे हैं. चलो मैं आपको दूसरा एग्जांपल बता सकता हूं. आप किसी लिविंग एरिया को रूम कब बोलते? हेलो. किसी लिविंग एरिया को आप रूम कब बोलते? व्हेन इट इज सराउंडेड बाय थिंग. व्हेन इट इज रेस्ट्रिक्टेड टू समथिंग. When it is restricted to something by it is little but difficult to understand. When it is surrounded by four walls or there is a limitation. आ रहा है ध्यान में?
यस सर वॉल बाउंड्री, जब उसकी बाउंड्री है तो हम बोलते हैं उसको रूम. फॉर एग्जांपल आप बाथरूम बोलते हैं, फॉर एग्जांपल लिविंग रूम बोलते हैं, ड्राइंग रूम बोलते हैं एंड सो ऑन. सो यू गेट इट, जब इट इज बाउंडेड और सराउंडेड बाय वॉल देन इट इज अ रूम. चलो, क्या आपको फॉल्स पार्टीशन के बारे में आइडिया है? हेलो हेलो जस्ट मिले, क्या आपको फॉल्स पार्टीशन के बारे में कुछ आइडिया है? हेलो, आप लोग सुन रहे हैं? यस सर. फॉल्स पार्टीशन के बारे में आपको कुछ भी आइडिया नहीं है? नो सर. मैं दिखा रहा हूं, जस्ट अ मिनट, मैं आपको दिखाता हूं फिर से. क्या आपने ऐसे फॉल्स पार्टीशन देखे नहीं है? फॉल्स पार्टीशन मतलब अगर बड़ा हॉल है तो बड़े हॉल में वुडन का या प्लास्टिक का या फाइबर का या कोई भी आप पार्टीशन बना देते, यू कैन मूव इट एंड सो यू कॉल इट एज अ फॉल्स पार्टीशन. आ रहा है ध्यान में? हेलो, फॉल्स पार्टीशन शायद आपने देखा होगा, वुडन का फॉल्स पार्टीशन बहुत जगह लगाते हैं. नहीं तो ये भी आप देखो, ये भी कर्टन है. इज इट फॉल्स पार्टीशन और नॉट? हेलो, यस सर. आप देख रहे क्या ये फॉल्स पार्टीशन नहीं है? इट इज अ फॉल्स पार्टीशन. मैंने जानबूझ के आपको रूम और फॉल्स पार्टीशन इसके बारे में बताया. आप कर्टन लगा देते, कर्टन लगा देने के बाद क्या होता है? इट बिकम्स अगेन ए फॉल्स पार्टीशन. इज इट राइट? हेलो, यस सर. क्या आपको पता है व्हाट इज एम्ब्रियोसैक? हेलो, क्या आपको एम्ब्रियोसैक पता है? व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एम्ब्रियोसैक आपको पता है? आप बोलते एट न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियोसैक, इज इट राइट? हेलो हेलो, यस सर. यस सर. हाँ, तो हमें फॉल्स एम्ब्रियो सैक देखने मिलता है. एम्ब्रियो सैक की डेफिनेशन देखो, द फीमेल गैमेटोफाइट ऑफ अ सीड प्लांट कंसिस्टिंग ऑफ अ थिन वॉल्ड सैक विद इन न्यूसेलस दैट कंटेन्स द एग, न्यूसेलस एंड अदर न्यूक्लिया विच गिव राइज टू एंडोस्पर्म ऑन फर्टिलाइजेशन. सो एंडोस्पर्म देता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन. So in case of family butamecy, sorry, family podoskemecy, false embryo sac is formed due to disintegration of nuclear tissue. किस चीज से ये होता है? तो due to disintegration of nucellus tissue. चलो मैं आपको एक सिंपल ये दिखाता हूँ. क्या आपको अभी embryo sac दिख रहा है? लेफ्ट हैंड साइड को embryo sac की फिगर दिख रही? Yes, sir. So toward the base there are three nuclei and three cells and these are known as antipodal cells. Toward the center there are two nuclei and these are known as the polar bodies. And toward the apex there are three cells and nuclei and these are known as the synergid. Out of these, two toward the periphery are synergid and one toward the center is known as egg cell. Is it clear to you? Whenever male gamete enters inside, it discharges two male gametes or two male nuclei. Out of these two, one fuses with this polar nuclei and hence it becomes triploid structure. You get it? Hello? Pollen grain, दो male nuclei discharge करता, उसमें से एक ये दो polar bodies या diploid polar nuclei के साथ fuse होता, so it becomes triploid structure. और बचा हुआ दूसरा न्यूक्लियस इस एग के साथ, एग न्यूक्लियस के साथ फ्यूज होता एंड हेंस इट बिकम्स डिप्लॉइड सेल. एंड दिस डिप्लॉइड एग सेल इज नथिंग बट एम्ब्रियो और फर्स्ट सेल ऑफ द एम्ब्रियो. यू गेट इट? यस सर. सो दिस वन इज नथिंग बट टिपिकल एम्ब्रियो सैक ऑफ एंजियोस्पर्म. लेकिन इन केस ऑफ पोडोस्टेमेसी इट फॉर्म्स सूडो एम्ब्रियो सैक ड्यू टू disintegration of nuclear tissue.
न्यूक्लियर टिश्यू जो है दिस सॉरी न्यूक्लियर नहीं न्यूसेलर न्यूसेलस न्यूसेलर टिश्यू गेट्स डिसइंटीग्रेटेड. डिसइंटीग्रेट होना मतलब फैनिश होना. यू गेट इट? द फैमिली इज ऑल्सो कैरेक्टराइज्ड बाय ऑकरेंस ऑफ द पोलन ग्रेन इन पेयर. दूसरा कैरेक्टर क्या मिला आपको? पोलन ग्रेन फॉर्म्स इन पेयर. मैं आपको और यहां बता देता हूं. सॉरी, पोलन ग्रेन्स ऑफ पोडोस्टेमेसी. क्या आप पोलन ग्रेन देख रहे हैं? हेलो, राइट हैंड साइड वाली. हाउ दे आर? हेलो, हाउ दे आर इन अ पेयर. ये दो अलग अलग है, आपके ध्यान में आ रहा है? हेलो, यस सर. सो दीज आर ऑलवेज इन अ पेयर. हम इसके पहले टेट्राड बोलते थे, लेकिन इन केस ऑफ फैमिली पोडोस्टेमेसी दे आर इन पेयर. सो नाउ यू रिमेम्बर दैट इफ यू ऑब्जर्व एनी एक्वेटिक प्लांट एंड इफ यू हैव ऑब्जर्व सच अ टाइप ऑफ पेयर्ड पोलन देन यू कैन से दैट इट मे बिलोंग्स टू पोडोस्टेमेसी. यू गेट इट? हेलो, यू मे से दैट इट बिलोंग्स टू पोडोस्टेमेसी. 100% नहीं, लेकिन कुछ हद तक आप बोलते हैं कि पोडोस्टेमेसी. चलो हम अपना जो कंटिन्यू है वो करते. पोडोस्टेमेसी के दो कैरेक्टर कौन से देखे हमने? हेलो, पोडोस्टेमेसी के दो कैरेक्टर कौन से देखे? हेलो, हमने पोडोस्टेमेसी के दो कैरेक्टर कौन से देखे? विच टू कैरेक्टर्स ऑफ पोडोस्टेमेसी वी हैव ऑब्जर्व? सुडो एम्ब्रियो सैक एंड फॉर्मेशन ऑफ सुडो सैक. सुडो सैक नहीं, सुडो एम्ब्रियो सैक. फॉर्मेशन ऑफ सुडो एम्ब्रियो सैक एंड अनदर कैरेक्टर इज? हेलो, अनदर कैरेक्टर कौन सा है? रेप्लम. अरे सोडो एम्ब्रियो सैक मतलब ही अनिका रेप्लम हो गया. दूसरा कैरेक्टर आपको स्क्रीन पे दिख रहा था अभी सर, पेयर पोलन ग्रेन. पेयर ऑफ पोलन ग्रेन. सो दीज आर द टू इंटरेस्टिंग कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ फैमिली पोडोस्टेमेसी. फैमिली इज आल्सो कैरेक्टराइज्ड बाय ऑकरेंस ऑफ पोलन ग्रेन्स इन अ पेयर देन बाय टेगमेट टेन्यूनिसिलेट ओव्यूल. By means two, tegma means covering. आपके ध्यान में आ रहा है? Ovules कैसे है? By tegmate. And how these are teninucellate. दो टाइप के ovules होते हैं. एक को बोलते हैं teninucellate और दूसरा रहता है crassulicellate. अब अगर ये देखना है तो आपको इसकी anatomy भी इसकी definition भी आपको देखनी होगी. Just a minute. टेनिनुसिलेट ओव्यूल हम देख लेते पहले क्या है, उसके बाद ही हम बोलेंगे. देखो, प्रेजेंस ऑफ नो सेल और सिंगल सेल लेयर बिटवीन मेगास्पोरोफाइट एंड इपिडर्मल सेल इन अर्ली डेवलपमेंट ऑफ मेगास्पोरोफाइट. क्या क्या डेफिनेशन है? देखो, नो सेल इज प्रेजेंट और इफ प्रेजेंट ए सिंगल लेयर इन बिटवीन मेगास्पोरोफाइट एंड इपिडर्मल सेल. आप यहां इसकी डेफिनेशन, इसके फोटोग्राफ देख सकते हैं. मैं आपके लिए जस्ट मिनट, मैंने आपके लिए यहाँ एनलार्ज किया है. टेनिनुसिलेट में क्या हो रहा है? देखो, दिस वन इज अ मेगास्पोरोसाइट. मेगास्पोरोसाइट और इपिडर्मिस में कितने सेल है? हेलो, मेगास्पोरोसाइट और आउटरमोस्ट लेयर में कितने सेल्स है इन बिटवीन? Anybody? एक है, दो है, चार है, जीरो है? हेलो, क्यों दिख नहीं रही फिगर? टेनिनुसिलेट की फिगर नहीं दिख रही? दिख रही है सर. हाँ तो बताओ ना कितने है, कितने हैं? एक है, दो है, चार है या जीरो है? सर एक भी नहीं है.
एक भी नहीं है, मतलब जीरो है, इसमें इतना क्यों ये करना। अब वही बात क्रासोन्यूसिलेट में देखो कितने हैं, देयर इज एटलीस्ट वन सेल इन बिटवीन एपिडर्मिस एंड, मतलब इट इज मल्टीपल लेयर्स, मेनी लेयर्स है, आपके ध्यान में आ रहा है? हेलो, देयर इज एटलीस्ट वन सेल, इवन यू कैन ऑब्जर्व दिस इमेज, जस्ट अ मिनट, वेयर क्रासोन्यूसिलेट इज well defined and well shown. Just a minute. So you can observe it here. Teninucellate ovule, और यहाँ आप देखते हैं this one is megaspore mother cell and these are 1, 2, 3, 4 बहुत सारे cells है. क्या आपके अभी ध्यान में आया teninucellate और crassonucellate? Hello? क्या yes, आपके ध्यान में आया टेनिन्यूसिलेट और क्रासिन्यूसिलेट? हेलो, ठीक है, जस्ट अ मिनट, हम एक पार्ट हमने देखा कि प्रेजेंस ऑफ, हमने देखा था प्रेजेंस ऑफ टेनिन्यूसिलेट ओव्यूल्स. बायस्पोरिक एम्ब्रियो सैक, यानी दो स्पोर वाला एम्ब्रियो सैक है. सोलेनॉइड टाइप ऑफ एम्ब्रियोजेनी, एम्ब्रियोजेनी किस टाइप की है? सोलेनॉइड टाइप ऑफ एम्ब्रियोजेनी. दैट मींस हियर यू शुड बी नोन विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ एम्ब्रियोजेनी. एम्ब्रियोजेनी के अलग अलग टाइप्स भी आपको मालूम रहना जरूरी है. चलो हम देख लेते टाइप ऑफ एम्ब्रियोजेनी कौन कौन से है. आपके ध्यान में आज आ रहा है, हमें टाइम क्यों लग रहा है, हम ईच एंड एवरी एस्पेक्ट वी आर गोइंग टू कंप्लीट. टाइप्स ऑफ एम्ब्रियोजेनी, एम्ब्रियोजेनी के टाइप्स कौन कौन से है. सो बेस्ड ऑन टाइप ऑफ डिविजन्स प्रो एम्ब्रियोज आर क्लासिफाइड एज क्रूसिफर टाइप, एस्टर टाइप, सोलेनाइड टाइप, कैरियोफाइलाइट टाइप, चिनोपोडियल टाइप एंड पाइपराइड टाइप. आपके ध्यान में आ रहा है, जैसे इसके पहले हमने टाइप्स ऑफ स्टोमाटा जब देखे थे तो रानंक्यूलर स्टोमेटा, कैरियोफाइलेसियस स्टोमेटा, ग्रामिनेसियस स्टोमेटा, क्या हमने ये टाइप देखे नहीं थे? हेलो, देखे थे सर, देखे थे. तो अगर आपके पास नोटबुक है तो आप लिख के रख सकते हैं कि देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एम्ब्रियोजेनी एंड दीज आर लाइक क्रूसिफर, दैट मीन्स एम्ब्रियो which are observed in family cruciferae, these are typical. Asterid, मतलब asteraceae family का embryo. Solenoid, that means solanaceae family के embryo. Caryophyllid means caryophyllis type of embryo. Chinopodial, यानि chinopodiaceae family के type of embryo. And piperid means piperaceae family के embryos. लेकिन एक बात आप लोग ध्यान में रखो कि these are typically representative families for embryo sac development. So these are the 5-6 different types of embryo sac. Is it clear to you? Hello? अभी थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ how embryo development occur in case of higher plant. अगर आपको embryo development होती कैसी है यही पता नहीं तो it is quite difficult to study these different aspects. ये अलग अलग aspects जो embryology के है वो पढ़ना आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा. चलो, सो यू कैन ऑब्जर्व द डायग्राम शोइंग डिफरेंसेस बिटवीन डायकॉट एम्ब्रियो एंड मोनोकॉट एम्ब्रियो. आर यू गोइंग टू ऑब्जर्व इट? डायकॉट एम्ब्रियो में कॉटिलेडॉन्स कितने हैं? डायकॉट एम्ब्रियो में कॉटिलेडॉन्स कितने हैं? वेरी बेसिक क्वेश्चन है. टू. और मोनोकॉट में आप यहां देख रहे हैं शूट अपेक्स इधर है एंड सिंगल कॉटिलेडॉन इज अवेलेबल. नाउ यू कैन ऑब्जर्व द डिफरेंट हाउ एम्ब्रियो डेवलपमेंट ऑकर. मैंने शुरू में आपको बताया था कि फर्स्ट डिप्लॉइड सेल इज नथिंग बट द जायगोट, दैट इज डिप्लॉइड एम्ब्रियोनिक सेल. और साथ साथ मैंने बताया था, अगर आपके ध्यान में है तो, दिस जायगोट अंडरगोज वेरियस डिविजन्स इन द एंटीक्लिनल एंड पेरिक्लिनल डिविजन्स. क्या मैंने बताया था? यस सर. एंटीक्लिनल और पेरिक्लिनल डिवीजन का मतलब किसी को मालूम है? एनीबडी ऑफ यू? एंटीक्लिनल डिवीजन किसको बोलते हैं और पेरिक्लिनल डिवीजन किसको बोलते हैं? एनीबडी ऑफ यू? हेलो
सर पेरिक्लिनल डिविजन्स आर द वन दैट आर पैरेलल एंड एंटीक्लिनल आर परपेंडिकुलर. You just add one sentence to whatever you have told that is parallel to long axis. Hello, Anika. Yes, sir. It should yes, be sir. Parallel to long axis. Then it becomes anticlinal. Periclinal. And anticlinal means tangential to or tangential to long axis. Suppose अभी मेरे हाथ में ये unit है. ये unit लॉन्ग एक्सिस है. इसको ऐसे अगर सेक्शन लिया या ऐसी डिवीजन हुई तो इट बिकम्स पेरिक्लिनल डिवीजन. आपके ध्यान में आ रहा है? हेलो. यस सर. और अगर ऐसा सेक्शन लिया तो इट बिकम्स दैट इज एंटीक्लिनल. इज इट क्लियर टू यू? यस सर. ओके चलो yes, हम नेक्स्ट देख लेते हैं. यानी छोटी चीज होती है लेकिन इन चीजों का एक्सप्लेनेशन ज्यादा जरूरी है. फैमिली इज आल्सो कैरेक्टराइज्ड बाय ऑकरेंस ऑफ पोलन ग्रेन्स इन अ पेयर बाय टेग्मिक टेनिनोसिलेट ओव्यूल बाय स्पोरिक एम्ब्रियो सैक सोलेनाइट टाइप ऑफ एम्ब्रियोजेनी. सोलेनाइट टाइप ऑफ एम्ब्रियोजेनी आई इसलिए मैंने आपको बताया कि देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एम्ब्रियो सैक डेवलपमेंट एंड आउट ऑफ दैट हियर यू कैन ऑब्जर्व द सोलेनाइट टाइप ऑफ एम्ब्रियोजेनी. Prominent suspensor, hostoria, and absence of triple fusion, and consequently endosperm. Endosperm develop होने का सवाल ही नहीं आता क्योंकि nucellus tissue जो है उसका disintegration होता है. Is it clear to you? Yes, sir. में endosperm develop होने का सवाल ही नहीं है क्योंकि already nucellus tissue is disintegrated. Is it clear to you? Yes, sir. Yes, sir. चलो तो एम्ब्रियोलॉजी में हमने पहला इम्पोर्टेंट फैमिली देखी पोडोस्टेमेसी. अब नेक्स्ट इम्पोर्टेंट फैमिली है साइपरेसी. चलो मैं आपको एक और एक एग्जांपल बताता हूँ. शायद मैंने आपको बताया होगा. मराठी में एक वर्ड है बादरायण संबंध. क्या आपने सुना है ये वर्ड मराठी वर्ड? नो सर. बादरायण संबंध नावाचा वर्ड ऐकलाय? नो सर. नाही सुना? नो सर. ओके. बादरायण संबंध याचा अर्थ काय म्हणतात? एखाद्या गोष्टीचा जेव्हा डायरेक्ट संबंध असत नाही पण ओढून ताणून आपण इनडायरेक्टली संबंध लावतो त्यावेळेला त्याला म्हणतात बादरायण संबंध किंवा त्याला मराठीत म्हणलं जातं दूरचा ओढून ताणून लावलेला संबंध. यू गेट इट? हॅलो. हॅलो. यू गेट इट? जसं तुम्ही म्हणता की हा माझा जवळचा नातेवाईक आहे. जवळचा नातेवाईक मीन्स द पर्सन हु इज इन अ ब्लड रिलेशन अँड यू से दॅट हे माझे दूरचे काका आहेत. दॅट मीन्स ही इज नॉट इन अ डायरेक्ट ब्लड रिलेशन बट ही इज फार अवे. येते लक्षात? हॅलो. येस सर. हा मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा था बादरायण संबंध म्हणजे दूरचा संबंध. आता याच्याबद्दल एक उदाहरण सांगितलं जातं. मी मुद्दाम तुम्हाला एक गोष्ट सांगतो. जुन्या काळातली गोष्ट आहे. जुन्या काळामध्ये ट्रान्सपोर्ट करता रथांचा वापर केला जायचा. एक दिवस असाच एक राजा दुसऱ्या राज्याच्या एका व्यक्तीच्या घराजवळ गेला आणि त्यानं त्याला पाणी वगैरे प्यायला मागितलं किंवा रानातून फिरून म्हणजे वनातनं फिरून गेला असेल पाणी आणि खायला मागितलं. त्या गृहस्थाने सांगितलं की तुमचा आणि माझा काहीही संबंध नाही त्यामुळे मी तुम्हाला मदत करणार नाही. यू गेट इट? हॅलो. हा तो ऐसे हालात में वो राजा क्या बोलता है? राजा बोलता है कि मेरे रथ का जो चक्र है वो बेर के पेड़ से बना है और आपके घर के सामने बेर का पेड़ है तो हम दोनों के बीच में ये रिलेशन है. हेलो. आप लोग सुन रहे हैं? आप लोग सुन रहे हैं? राजा ने संबंध कसा लावला? तर माझ्या रथाचं चाक बोरीच्या झाडापासून बनलेलं आहे आणि तुमच्या घरासमोर बोरीचं झाड आहे आणि म्हणून तुमच्या माध्यात बद्री संबंध निर्माण होतो. बद्री याचा अर्थ बोर. आलं लक्षात? हॅलो. आणि म्हणून तेव्हापासून मराठीत म्हण पडली की बादरायण संबंध. लेकिन ये रियल स्टोरी संस्कृत में है और संस्कृत में जो श्लोक था वो ऐसा था
अस्माकं बद्री वृक्षं तस्माकं बद्री रथम, म्हणजे माझ्या रथाचं चाक घोळ बोरीच्या झाडापासून बनलेलं आहे आणि तुझ्या घरासमोर बोरीचं झाड आहे आणि म्हणून आपल्या दोघात संबंध आहे. यू गेट इट? हॅलो, मैं जानबूझ के आपको बता रहा हूँ. नाउ द नेक्स्ट फैमिली इज साइपरेसी. फैमिली साइपरेसी इज कैरेक्टराइज्ड बाय फॉर्मेशन ऑफ ओनली वन माइक्रोस्पोर पर माइक्रोस्पोर मदर सेल. क्या कोई बता सकता है पर माइक्रोस्पोर मदर सेल कितने पोलन बनते? हेलो, यस सर. पर माइक्रोस्पोर मदर सेल या एमएमसी कितने माइक्रोस्पोर या पोलन ग्रेन्स बनते? हेलो सर. हाँ यस, बोलो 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 सर. फोर. यस यस, एग्जैक्टली फोर. मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, इफ यू हैव एनी डिफिकल्टी, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई नहीं जम रहा है, तो भी क्लासरूम में हमेशा बेझिझक आप बात कर सकते, कोई जरूरी नहीं है. आप मुझे ये भी बोल सकते सर आप गलत पढ़ा रहे, नो इशू. यानी वॉट एवर हम कम लेंगे, लेकिन उतना इट शुड बी अंडरस्टैंडिंग, क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग टू यू. चलो मैं बताता हूँ. साइपरेसी में मैंने अभी अभी आपको बताया कि ओनली वन माइक्रोस्पोर पर माइक्रोस्पोर मदर सेल डेवलप होता है. माइक्रोस्पोर का मतलब ही है मेल गैमेट, या हम उसको बोलते पोलन ग्रेन. इज इट क्लियर टू यू वॉट इज द कैरेक्टर ऑफ साइपरेसी? साइपरेसी में वन माइक्रोस्पोर पर माइक्रोस्पोर मदर सेल डेवलप होता है, एंड इन रेस्ट ऑफ एंजियोस्पर्म नॉर्मली फोर आर डेवलप्ड, एंड इसीलिए वो रहते हैं इन द फॉर्म ऑफ अ टेट्रैड. यू गेट इट? यस सर. हेलो, यस सर. तो अगर आपके पास नोटबुक है तो नोटबुक में लिख के रखो, इन केस ऑफ साइपरेसी वन माइक्रोस्पोर पर माइक्रोस्पोर मदर सेल इज फॉर्म. फॉलोइंग मियोसिस ऑफ द फोर माइक्रोस्पोर न्यूक्लियाई फॉर्म ओनली वन गिव राइज टू पोलन ग्रेन. मतलब मियोसिस होने के बाद चार डेवलप होते, लेकिन उसमें से तीन डिसइंटीग्रेट हो जाते और एक ही बचता. साइपरेसी का कोई प्लांट बता सकते आप में से कोई? हेलो, क्या आपको साइपरेसी फैमिली पता है? हेलो, क्या आपको साइपरेसी फैमिली पता है? एनीबडी? यस सर. जल्दी से बात करो. चलो, साइपरेसी मतलब कौन सी फैमिली? एखाद प्लांट सांगू शकाल साइपरेसी च? सर इंडोर्स होते उसके प्लांट. एक्चुअली इंडोर में हम लगाते हैं, लेकिन दैट इज नॉट द इंडोर और डेकोरेटिव प्लांट. अभी लगाते हैं दैट इज डिफरेंट. लेकिन तुम्हाला लवाळा माहित आहे? नागरमोथा, लवाळा वगैरे माहिती आहे? हॅलो सर. विद्या का झाड? नाही, विद्या साइपरेसी से नहीं होता, इट बिलोंग्स टू जिम्नोस्पर्म. जस्ट मिनिट, मैं आपको एक बता देता. क्या आपने ये प्लांट देखा है और ये अंडरग्राउंड बल्ब देखे हैं? हेलो, जस्ट yes, तुमच्या पैकी शेती कोणाकोणाच्या घरी आहे? सुहाली, सुहाली शेती करतात? श्रुती बागडे? बर. हो सर. यस सर. यस सर. दीपाली, हर्षिता, आपके घर में शेती है? चलो ठीक है, कोई बात नहीं. तुम्ही कधी एक म्हण ऐकली का, ज्याच्या घरात हरळी आणि कुंदा त्याने करू नये शेतीचा धंदा? हॅलो. यस सर. यस सर. यस, म्हणजे ज्याच्या शेतामध्ये हरळी आहे किंवा सायपरेसीचे मेंबर्स आहेत त्यांनी शेती करू नये असं म्हणतात. कारण का तर दिस इज ट्रबलसम वीड. आता जे तुम्ही नागरमोथा म्हणून जे बघितलं, दॅट इज जस्ट अंडरग्राउंड बिलो सॉइल अबाउट 1 to 2 feet. तुम्ही कितीही वरवर तण काढून टाकलं तरी या रायझोम मधून पुन्हा फुटून येतात आणि त्याच्यापासून नवीन हे म्हणजे नवीन स्प्राउटिंग होतं. आणि म्हणून सफिशियंट क्वांटिटी ऑफ यील्ड इज नॉट अवेलेबल फ्रॉम द फील्ड. आणि म्हणून शेतकऱ्याच्या दृष्टीनं सगळ्यात ट्रबलसम वीड जर कुठलं असेल
तर मेंबर्स ऑफ सायपरेसी विच आर नॉर्मली ऑब्झर्व इन अक्वॅटिक एरियाज, अक्वॅटिक एरियाज वरती हे आपल्याला सायपरेसीचे हे बघायला मिळतात. चला मी आणखी एक म्हण सांगतो. तुम्ही आणखी एक मराठी म्हण ऐकलीत का की किंवा वाक्य ऐकलं असेल, महापुरी झाडे जाती तेथे लव्हाळे वाचती. हॅलो. यस सर. यस सर. महापुरात जेव्हा झाडं वाया जातात किंवा वाहून जातात त्यावेळेला लव्हाळा वाचतो असं म्हणतात. ऐकून माहिती आहे? यस सर. अँड रिझन बिहाइंड दिस माइट बी नोन टू यू. दीज आर हर्बेसियस. ज्या वेळेला पाण्याचा लोट येतो त्यावेळेला हे लव्हाळा किंवा सायपरस काय होतो, वाकतो, पाणी वरून वाहून जातं, पाणी कमी झाल्यानंतर लव्हाळा पुन्हा उभा राहतो. आणि ट्रीजच्या बाबतीत बरोबर उलटी परिस्थिती आहे. ट्रीज इलॅस्टिक नाहीत, फ्लेक्झिबल नाहीत, बेंड होत नाहीत आणि म्हणून ते मुळासकट उकडून फेकले जातात महापुरात. यू गेट इट? यस सर. यस सर. ओके चलो. हम सायपरेसी देख रहे हैं तो नाउ यू आर नोन विद द मेंबर्स ऑफ सायपरेसी. सायपरेसी में हमने कुछ कैरेक्टर देखे. फॉलोइंग मियोसिस ऑफ द फोर माइक्रोस्पोर न्यूक्लियाई फॉर्म ओनली वन गिव राइज टू पोलन ग्रेन. बिसाइड सायपरेसी ओनली इपैक्लिडेसी इन ए फ्यू मेंबर्स शोज डीजनरेशन ऑफ थ्री माइक्रोस्पोर न्यूक्लियाई. फक्त इपैक्लिडेसी फैमिली मध्ये तीन डीजनरेट होता. सायपरेसी इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम दीज टैक्सा इन पोलन शेडिंग एट द थ्री सेल स्टेज. अन्य पेक्षा सायपरेसी मध्ये आणखी एक महत्त्वाचं कैरेक्टर काय आहे? Pollens are shed in a three-celled stage. आणि हायर ऑर हायर बाकीच्या मध्ये आपण बघतो बऱ्याच वेळेला टू सेल स्टेज मध्ये शेड होतात. ऍज अगेन्स्ट द टू सेल स्टेज इन शेडिंग ऑफ इपिक्रेट्स. म्हणजे काही मध्ये दोन, काही मध्ये तीन, पण सायपरेसी मध्ये थ्री सेल स्टेज मध्ये. नाऊ द सेकंड इम्पॉर्टंट फॅमिली सायपरेसी इज ऑल्सो नोन टू यू. नेक्स्ट फॅमिली ओनेग्रेसी. क्या आप में से किसी को ओनेग्रेसी फैमिली का प्लांट मालूम है? हेलो. ओनेग्रेसी का कोई भी प्लांट आपको मालूम नहीं है? चलो मैं बताता हूं. मैंने अभी क्या लिखा है? हेलो. ये क्या लिखा है? मैंने मैंने जो जिसको हाईलाइट किया ये क्या है? एनीबडी रीड? हेलो. पान लवंग. पान लवंग. ये आप लवंग जैसा दिख रहा है आपको? इट इज नॉट अवर नॉर्मल. मतलब दिस वन इज दिस, बट आई वॉन्ट टू शो यू पान लवंग एंड द नेम ऑफ प्लांट इज लुडविजिया पेरिनिस. क्या आप लोगों ने यह प्लांट देखा है? हेलो. यस सर. देखा है. येलो कलर का. नॉर्मली अलोंग द रोड साइड रेनी सीजन में जब पानी बहता है अलोंग द रोड साइड उस टाइम, नहीं तो शायद आपने फील्ड में भी देखा होगा. इसी प्लांट का ये बर्ड वाला स्ट्रक्चर है एंड इट लुक्स लाइक लवंग. इज इट क्लियर टू यू? यस सर. यस. एंड सो दिस वन इज नोन एज पान लवंग. क्या आपको क्लियर हो गया क्यों हम इसे पान लवंग बोल रहे हैं? आप यहाँ फ्लावर देख रहे हैं, यहाँ ये मैच्योर सॉरी यंग बर्ड देख रहे हैं, यानी क्लो देख रहे हैं. इट लुक्स लाइक क्लो एंड सो इट इज नोन एज पान लवंग. एंड इट बिलोंग्स टू विच फैमिली? हेलो. हेलो. कौन से फैमिली से है ये? कौन से फैमिली से है? बोर्ड पर फैमिली कौन सी दिख रही स्क्रीन पर? ओनेग्रेसी. ओनेग्रेसी. और प्लांट कौन सा दिख रहा है राइट हैंड साइड में? इवनिंग प्राइम रोज. क्या आपने ये प्लांट का नाम सुना नहीं है? इवनिंग प्राइम रोज. और कई बार आपने मॉर्निंग प्राइम रोज भी देखा होगा. सो दिस वन इज ओइनोथेरा, दैट इज इवनिंग प्राइम रोज. सो ओनेग्रेसी इज नाउ शुड बी नोन टू यू.
कम से कम अभी तो आपको पुणे अग्रेसी फैमिली मालूम है ऐसा समझ लेते। चलो ठीक है, मैंने पुणे अग्रेसी का आपको प्लांट दिखाया था, लुडविजिया पेरिनिस। इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? हेलो, यस सर, यस सर, लुडविजिया का प्लांट जब, जस्ट मिनट, लुडविजिया का प्लांट जब देखा तब, हाँ जस्ट मिनट, जस्ट मिनट, क्या आप सुन रहे हैं? मैंने ओनेग्रेसी फैमिली के बारे में बताया आपको, फैमिली मालूम नहीं थी करके मैंने आपको प्लांट दिखाया, दैट इज लुडविजिया पेरिनिस। फैमिली ओनेग्रेसी इज कैरेक्टराइज्ड बाय ओइनोथेरा टाइप ऑफ एम्ब्रियो सैक। अनदर टाइप ऑफ एम्ब्रियो सैक इज ओइनोथेरा, नॉट फाउंड इन एनी अदर फैमिली एक्सेप्ट एबनॉर्मेलिटी। एबनॉर्मेलिटी छोड़ी तो कभी भी ये नहीं देखता, एंड द एग्जाम्पल इज ओइनोथेरा। इज इट क्लियर टू यू? हेलो, साइपरेसी यस देखा सर, आपने? साइपरेसी देखा अभी? ओनेग्रेसी, ओनेग्रेसी मध्ये अपन एम्ब्रियो सैक डेवलपमेंट बघितलं, व्हिच इज ऑफ ओइनोथेरा टाइप। और अभी अभी हमने ओइनोथेरा गिगास प्लांट के बारे में मैंने आपको बताया था। सो इट इज एक्सेप्शनली ऑब्जर्व इन अदर्स। दिस टाइप ऑफ एम्ब्रियो सैक इज फोर न्यूक्लिएटेड एंड इज डिराइव फ्रॉम माइक्रोपाइलर मेगास्पोर ऑफ द टेट्राड फॉर्म। कौन सा है? माइक्रोपाइलर एम्ब्रियो सैक। सो इज इट क्लियर टू यू? हेलो, सो दिस वन इज फैमिली ओनेग्रेसी। देन नेक्स्ट वन, अभी तक हमने फैमिली लेवल तक देखे थे, अभी नेक्स्ट है स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स एंड एम्ब्रियोलॉजिकल डाटा का रोल, एंड दीज आर लाइक ट्रैपा। जस्ट अ मिनट, तुमचं लेक्चर असेल ना आता? यस क्या सर, आपका लेक्चर है अभी? लेक्चर है क्या? नहीं है? यस सर, लेक्चर है सर, यस सर, ओके, तो थैंक यू वेरी मच, हम नेक्स्ट टाइम देखते। तब तक आपको मैंने एक बुक दिया था, मैं याद दिलाता हूँ आपको, एंड टाइटल ऑफ द बुक इज प्लांट सिस्टमेटिक्स बाय गुरुचरण सिंह। आपके ध्यान में है? हेलो, क्या आपके ध्यान में है? मैंने आपको एक बुक दिया था। हेलो, प्लांट सिस्टमेटिक इंटीग्रेटेड अप्रोच, गुरुचरण सिंह का बुक मैंने आपको क्लासरूम पे शेयर किया है, याद में है? कोई भी नहीं बोल रहा है? अरे ध्यान में है क्या? नहीं है? हेलो, ताहिराम, स्नेहल, जयश्री नाइक, सुहाली, सर प्रेजेंटेड। दिया था सर। हाँ तो उसको पढ़ो एक बार, वो सिर्फ देखने के लिए नहीं दिया, उसको देखने के लिए आपको शेयर किया है। क्या आपको पता है उस बुक की प्राइस कितनी है? नो सर, नो सर, प्राइस इज अबाउट 7,000 रुपीज। मैंने आपको एक एक बुक जो दिया है उसकी प्राइस अगर आप सुनोगे तो इट इज नॉट पॉसिबल फॉर यू एज वेल एज मी टू परचेज द बुक। सो ठीक है, आपको जो मटेरियल दिया है मैंने, क्वालिटी मटेरियल दिया है, यू गो थ्रू इट, इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी एनी टाइम। ओके, थैंक यू वेरी मच। चलो अपना अपना बाकी क्लासेस अटेंड कर दो।